देखो शहज़ाद वहाँ से कैसे सो रहे हैं। देखो कितनी गहरी नींद आ रही है ना भाई साहब को। भाई साहब ये भाई साहब ये कहाँ से चोट लगवा के आए हैं। ये देखो ये आए हैं 2 दिन बाद घर। वो कितनी गहरी नींद में सोए हैं। ये देखिए ये देखिए क्यों ओए ओए नींद आ रही है। ये देख बाप इतने बड़े दांत इतने बड़े दांत इतने बड़े दांत। क्या सुनना रख मारता है स्नोरिंग करता है।